जैसे यह 765 kV की अल्ट्रा हाई वोल्टेज लाइन है और इसकी ग्राउंड पर क्लियरली हमिंग नॉइज सुनाई हमें दे जाती है, लेकिन एक्चुअल में वोल्टेज कोई भी नॉइज जनरेट नहीं करता है, चाहे वह कितना भी हाई हो, लेकिन वह अपना इफेक्ट छोड़ता जाता है। जैसे इस लाइन का कंडक्टर हाई वोल्टेज की वजह से अपने आसपास में इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करता है। यदि हम कंडक्टर से 30 सेंटीमीटर दूर खड़े रहें तो लगभग 7 लाख वोल्टेज एयर के थ्रू यहाँ पर पहुंचता है। इस तरीके से जैसे जैसे हम कंडक्टर से दूर जाते जाएंगे वैसे वैसे वोल्टेज कम होता जाएगा और ग्राउंड पर भी कुछ ना कुछ वोल्टेज लाइन का पहुंचता है। वोल्टेज को जाना था कंडक्टर से और वह अपने आसपास की एयर को फ्री में चार्ज कर रहा है और एयर एक इंसुलेटर की तरह एक्ट करता है, जिसकी वजह से वह इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करने देना चाहती। फिर भी यह हाई वोल्टेज की वजह से एयर बार बार आयोनाइज और डी आयोनाइज होती रहती है और इस धक्का मुक्की में हमिंग नॉइज जनरेट होती है। लेकिन यदि आपने नोटिस किया हो तो ट्रांसमिशन लाइन में ऐसे रेड और येलो बॉल्स लगी रहती है। यहाँ पे क्लिक करके पूरा वीडियो डिटेल से देखो।